सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज की वीडियो में मैंने कुछ दो प्रोडक्ट्स मंगाए थे। एक तो बहुत सारा सामान है। फर्स्ट मैंने मंगाया था ये टेंट जिसके अंदर मैं बैठा। एक इधर है, इसके एक इधर है, काफ़ी बिग है। ऊपर नेट है, साइड में नेट है। सेकंड मैंने मंगाया था एक स्टैश खाने का। ये न्यू मैगी का फ्लेवर है, चिली चाउ। इसकी MRP है 50। काफ़ी अच्छा होता है खाने में। ये है हमारे पास चिली लेमन का 10 रुपीज़ वाला पैक लेस का। फिर हम बात करते हैं गेटरेट। ये है गेटरेट, इसकी MRP है 50 रुपीज़। पीने में बहुत अच्छी है। फ़ोन गिर गया ना, देखा। ये मैं छत पर बैठा ना, इसलिए हवा बहुत तेज़ है। ये गेटरेट है ब्लू बोल्ट। अब मेरे पास ये 15 50 रुपीज़ के एक पैकेट है। मैंने 2 पैकेट 30 रुपीज़ के मिले। फिर अपन देखो जी सटते आज नेस्कैफे चिल्ड लाटे पीन च बहुत टेस्टी होंगी आ। सब तो बेस्ट चीज़ आ लगती। MRP है 45 रुपीज़। फिर आप गल करते हैं नेस्ले की, तो चली गई गल तो किटकैट। ये MRP 25 रुपीज़। ये बहुत बेस्ट है, किटकैट सबसे बेस्ट है। फिर हमारे पास आते हैं टेढ़े मेढ़े बिंगो टेढ़े मेढ़े, MRP 5 रुपीज़। किस किस ने फ्रूटेला खाई कमेंट में बताना। ये सबसे बेस्ट कैंडी है। इसकी कॉस्ट है 50 रुपीज़। 50 की 45 कुछ इतने की है। ये है 20 रुपीज़ वाली हैप्पी डैट, शुगर फ्री शिकंजी 10 रुपये। MRP इसकी 10 रुपये लाहौरी जीरो वालों के तरफ से। अब हम जो इनाम नहीं आते वो है, एक है सपना चौधरी वाला। इसकी भी MRP 5। इसमें कुछ है ही नहीं, खाली लग रहा है, पता नहीं क्यों। इसमें स्पिनर है गाइस, जैसे हाथ लगाने पे स्पिनर लग रहा है, बाकी पता नहीं। इसमें एक बनता है, सबसे बेस्ट है ये कसिनो वाला। ये कसिनो वाला मैं बहुत खोला, 5 रुपये दोनों के, 5 10 किंडर जॉय। MRP इसकी 45 रुपीज़। ये सिर्फ 20 ग्राम, देखो 45 का आ रहा है। 45 बोल दी, 50 का है। ये यहाँ पे देखो 50 लिखा। सो अब हम बात कर लेते हैं ये बोल्ट की ग्लूकोज इसकी वाली कैंडीज। इसके MRP 10 रुपये। ये लीची का जूस है कोई 10 रुपीज़। उन्होंने स्ट्रॉ ही नहीं दी, देखो क्या है, स्ट्रॉ तो दे देते। अब हम बात करते हैं आम पापड़ की। मेरे पास 2 टाइप थे, एक तो ये वाला आम पापड़, इसके MRP 5, और ये खटोरी स्कूल के बाद भी मिलती। ये हमारे घर के पास इसका 5 रुपये वाला पैकेट ही मिलता है, 1 रुपये वाला नहीं होता, 5 रुपये का ये भी है। और सबसे बेस्ट गर्मियों में चुस्की, इतनी 5 इसके MRP 5 रुपये की 5 मिली मेरी। 1 रुपये की 1 हुई। इसके हिसाब से हमारे पास चूरन भी है, 5 रुपये के है। फिर हमारे पास आती है डबल मिंट की च्युइंगम। ये मेरी फेवरेट च्युइंगम है, ये बहुत खाता हूँ मैं। 10 रुपये। किसने स्किटल्स खाई है कमेंट करना। इसकी MRP 40 नहीं, 1 मिनट 40 कुछ 40 या 1 मिनट, ये 50 रुपीज़ की है। मेरे से गलती होगी। अब मेरे पास पता नहीं क्यों मैंने बहुत ये है बूमर 10 वाली, और ये 1 रुपये वाली। इनमें क्या फ़र्क है? वो इतने पीस दे दिए, इतने स्ट्रैश हो चुका है मेरा, खत्म। तो एक बार मैं आपको टूर दे देता हूँ बाहर से। टेंट का दे दिया था मैंने। ये होप यू लाइक दिस वीडियो। सो मुझे अब एंड करनी पड़ेगी वीडियो। होप यू लाइक दिस वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब एंड बाय।